हेलो दोस्तों, मेरा नाम सुभान अली है और आज मैं आपको ये बताऊंगा कि आप अपने फेसबुक मैसेंजर की रिंगटोन कैसे बदल सकते हैं। तो चलिए सीख लेते हैं। यहाँ मेरा मैसेंजर है, इसे हम खोलते हैं। इसे खुल जाने के बाद हम यहाँ सेटिंग पे आएंगे। इसके बाद आप यहाँ देख सकते हैं नोटिफिकेशन एंड साउंड, इस पर क्लिक करेंगे हम। उसके बाद यहाँ है फ्री रिंगटोन, इस पर क्लिक करेंगे। इसके बाद यहाँ आपको जो टोन अच्छा लगे सेलेक्ट कर सकते हैं। तो मुझे जैसे ये अच्छा लग रहा है तो मैं इसे सेलेक्ट कर ले रहा हूँ और ओके पे प्रेस कर रहा हूँ। अब हमारा रिंगटोन जो है सक्सेसफुली बदल दिया गया है। अब यदि आप देखेंगे तो मेरा रिंगटोन बदल गया है। Thanks for watching guys. Keep learning, keep watching.